بنیادی طور پر جو حضرت انسان کو فرشتوں کے اوپر فوقیت دی گئی ہے اس کی بنیاد علم بھی نہیں ہے، اس کی بنیاد صرف علم نہیں ہے، بلکہ اگر اس کو یوں کہہ دیا جائے کہ اس کی بنیاد علم کی جو صلاحیت اور استعداد ہے وہ ہے کہ حضرت انسان کو جو فرشتوں کے اوپر فوقیت دی گئی ہے وہ اس لیے دی گئی ہے کہ اس کے اندر علم سیکھنے کی صلاحیت اور استعداد رکھ دی گئی ہے، اور حضرت فرشتہ میں یہ والی استعداد نہیں رکھی گئی۔ اب یہ انسان اس صلاحیت کو، اس استعداد کو، علم کو حاصل کرتا ہے اور بڑھتا جاتا ہے، بڑھتا جاتا ہے، بڑھتا جاتا ہے، یہاں تک کہ فرشتوں کو بھی نیچے چھوڑ دیتا ہے۔ اس کی جو فضیلت ہے وہ علم کی بنیاد پہ ہے۔ ایک جانور ہے، اس کی بھی اگر قیمت ہے تو تب بھی اس کی صفات کی بنیاد پہ قیمت ہے، بنیادی طور پر اس جانور کی بھی اپنے ہاں قیمت کوئی نہیں ہے۔ قربانی کے موقع پہ ہم دیکھتے ہیں کتنے جانور ایسے ہوتے ہیں جو جسے میں، گوشت میں زیادہ ہوتے ہیں، لیکن اس کی قیمت عام بکرے آپ کے ہاں جتنا بھی کوئی اچھا ہو 25 سے 30 ہزار، لیکن یہ ہے کہ وہ بکرا خوبصورت ہے اور اس کی آنکھیں خوبصورت ہیں، اگر اس میں مزید چال ڈھال میں کوئی ایسا فرق ہے تو اس کی قیمت ڈبل سے ٹرپل ہو جاتی ہے، 75 ہزار، 1 لاکھ، 1.5 لاکھ ہو چکا ہوتا ہے۔ حالانکہ دوسرے بکرے گوشت میں زیادہ ہوتے ہیں، حالانکہ بکرے کا مقصد ہی گوشت کھانا ہے، لیکن کوئی صفت اگر جانور میں بھی آ جاتی ہے تو دوسرے جانوروں سے وہ نمایاں ہو جاتا ہے۔ ایسے ہی حضرت انسان ہے، انسان جو مجموعہ ہے وہ ہڈی اور گوشت اور پوست کا مجموعہ نہیں ہے، ہڈی اور گوشت اور پوست کا مجموعہ نہیں ہے۔ اگر یہ حضرت انسان ہڈی اور گوشت کا مجموعہ ہی اس کا معیار ہوا تو پھر تو جانور میں، بھینس میں کتنا زیادہ گوشت ہوتا ہے، گھوڑے میں کتنی زیادہ طاقت ہے، دیکھنے والے جانور تو دوسرے بھی ہیں، لیکن اس میں جو نمایاں چیز پائی جا رہی ہے وہ صفات پائی جا رہی ہیں۔ صفات میں، حضرت انسان کی صفات میں سب سے بڑی صفت جو اس کو دنیا میں بھی نمایاں کرتی ہے، بلکہ یوں کہیں کہ دنیا میں یکتا اور منفرد کرتی ہے، دنیا میں بھی اس کو ایک ایسی سوچ اور ایسی بنیاد عطا کرتی ہے جس کی بنیاد پر وہ شیروں کی طرح دنیا میں زندگی گزارتا ہے، وہ فرشتوں کی طرح دنیا میں زندگی گزارتا ہے، وہ جنت کے مزے لے کے دنیا گزارتا ہے، اس کا گھر بھی جنت کا ایک مظہر ہوتا ہے، وہ اللہ جل جلالہ کے اوپر یقین والی صفت ہے۔ کہ اللہ کے اوپر اس کا یقین کتنا ہے، اللہ کو کرتا دھرتا یہ کتنا مانتا ہے، اللہ کو اپنے کاموں میں کتنا وہ مانتا ہے کہ اللہ کا کتنا عمل دخل ہے اور میرا کتنا عمل دخل ہے۔ لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِن خَلْقِ النَّاسِ، اللہ جل جلالہ فرما رہے ہیں کہ زمین اور آسمان کا بنانا تو زیادہ ہے اور انسان کا بنانا آسان ہے، زمین اور آسمان کا بنانا زیادہ مشکل ہے، انسان کا بنانا زیادہ آسان ہے۔ اشارہ، وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن بہت سارے لوگوں کو پتہ ہی نہیں ہے، وہ جانتے ہی نہیں ہیں۔ یہ آیت کی ترجمہ آپ کو مکمل طور پر سمجھ نہیں آیا، آنکھوں سے بھی تھوڑا سا پتہ چل ہی جاتا ہے، میں مثال سے سمجھاتا ہوں۔ یہ دروازہ ہے، اس دروازے سے آپ کہتے ہیں کہ یہ صوفہ اور کرسی گزر سکتی ہے یا نہیں گزر سکتی؟ آپ سب کہیں گے جی گزر سکتی ہے۔ پھر اس میں یہ کہتے ہیں کہ چھوٹی سی کوئی چیز یہاں پہ پڑی ہوئی ہے، یہ ہیٹر پڑا ہے، ہم کہتے ہیں کہ اس دروازے سے ہیٹر گزر سکتا ہے، تو آپ میں سے کچھ کہتے ہیں نہیں، ہیٹر نہیں گزر سکتا۔ لَخَلْقُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَكْبَرُ مِنْ خَلْقِ النَّاسِ، زمین اور آسمان کا بنانا زیادہ مشکل، زمین اور آسمان کا چلانا زیادہ مشکل، ایک حضرت انسان کا بنانا بھی آسان، اس کا چلانا بھی آسان۔ وَلَكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ، لیکن بہت سارے لوگ جانتے ہی نہیں کہ اللہ کی قدرت ہے ہی کیا، کہ عقل ماری گئی ہے کہ چھوٹی سی چیز پہ کہہ رہے ہیں کہ حضرت انسان کے مسائل انسان خود حل کرتا ہے، زمین اور آسمان کے مسائل اللہ حل کرتے ہیں۔
وَالسَّمَاءَ بَنَيْنَاهَا بِأَيْدٍ وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ ہم نے آسمان کو بنایا اور آسمان کو وسعتیں بھی ہم نے ہی دیں. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ زمین کو ہم نے بچھایا اور اس کو بہترین بچھونا بنانے والے بھی ہم ہی ہیں. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْن لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ ہر ایک چیز کا جوڑا ہم نے زمین میں ڈال دیا تاکہ عقل سے دیکھو تم نصیحت حاصل کر پاؤ کہ اللہ جل جلالہ نے کیا کمال کا بنایا. أَنَّا صَبَبْنَا الْمَاءَ صَبَّا ثُمَّ شَقَقْنَا الْأَرْضَ شَقَّا فَأَنبَتْنَا فِيهَا حَبَّا وَعِنَبًا وَقَضْبًا وَزَيْتُونًا وَنَخْلًا وَحَدَائِقَ غُلْبًا وَفَاكِهَةٍ وَأَبًّا ایک مظہر زمین کا تم دیکھو کہ ہم نے کتنی طاقت کے ساتھ اوپر سے پانی ہم برساتے ہیں. أَأَنتُمْ أَنزَلْتُمُوهُ مِنَ الْمُزْنِ أَمْ نَحْنُ الْمُنزِلُونَ اوپر سے پانی ہم برساتے ہیں, زمین کو بنجر زمین کو مردہ زمین کو ہم دوبارہ سے زندہ کرتے ہیں, اس میں سے غلہ ہم نکالتے ہیں, پھر غلے میں اللہ جل جلالہ نے باریک بینی سے ایسی ایسی چیزوں کا نام لیا, زیتون کو اور ہم نکالتے ہیں اور انگور کو ہم نکالتے ہیں اور کھجور کو ہم نکالتے ہیں. انگور کا پالنا کتنا مشکل, زیتون کا کڑوا پن اور کھجور کا کتنا رف یوز, یہ سارا اللہ پاک نے فرما کر متجاورات دوسری جگہ پہ فرمایا کہ آپ تھوڑا سا کیا بما واحد, ذرا عقل کے ساتھ سوچو یہ کتنی چیزیں ہم بنا رہے ہیں متجاورات ایک ہی کھیت میں اور ایک ہی جگہ پر, کیا لگا ہوا ہے کہ گنے بھی اسی میں ہیں, مکئی بھی اسی میں ہے اور کپاس بھی اسی میں ہے اور کھانے پینے کے فروٹ کتنے زیادہ ہیں, ایک ہی کیاری میں کتنی زیادہ سبزی ہیں, ہر سبزی کا رنگ علیحدہ ہے, شیپ علیحدہ ہے, مزاج علیحدہ ہے. بما واحد پانی تو ایک ہے, ایک پانی سے تمام نظام ہم چلا رہے ہیں. چلیں جی آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ زمین سے ہو رہا ہے, زمین سے اگر ہو رہا, اگر اسی زمین پہ ہی مسجد کی زمین کے بیسمنٹ میں آپ گندم بھر دیتے ہیں, جب گندم اٹھانا شروع کرتے ہیں تو کیا کہ نیچے جانا شروع ہو جائے گی, یعنی نیچے جانا شروع ہو جائے گی. اب یہ ہے کہ کتنے زیادہ گنوں کی ریڑیاں چل رہی ہیں زمین نیچے نہیں گئی, کتنے زیادہ ڈھیر گندم کے لگ چکے ہیں زمین نیچے نہیں گئی, کتنے زیادہ ترکاریاں نکال چکے ہیں زمین نیچے نہیں گئی. پتہ کیا چلا ہے, أَأَنتُمْ أَشَدُّ خَلْقًا أَمِ السَّمَاءُ بَنَاهَا رَفَعَ سَمْكَهَا فَسَوَّاهَا آسمان کا نظام بھی ہمارے ہاتھ میں ہے اور زمین کا ایک پردہ بچھا ہوا ہے, اللہ کا پیچھے امر اور حکم چل رہا ہے, زمین کا پیچھے کچھ نہیں ہے. اگر صرف گندم ہوتی زمین میں تو دوسری دفعہ گندم کی جگہ کپاس نہ نکلتی, اگر صرف ہی گنے ہی زمین میں ہوتے تو دوسری دفعہ اس جگہ پہ اوپر کوئی دوسری تیسری چیز نہ نکلتی, یہ صرف پردہ ہے, اس پردے کے پیچھے اللہ کا حکم ہے. اس کو ماننا یقین کہتے ہیں, اس صفت کا دل میں بسا لینا یقین کہتے ہیں. اس کی بنیاد پر حضرت انسان کی قیمت دنیا میں بھی ہے اور آخرت میں. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً نُسْقِيكُم مِّمَّا فِي بُطُونِهَا مِن بَيْنِ فَرْثٍ وَدَمٍ لَّبَنًا خَالِصًا سَائِغًا لِّلشَّارِبِينَ ذرا جانوروں میں بھی غور کرو, جانوروں کے نظام میں ہم نے کتنی قدرت کی نشانیاں رکھ دی ہیں, کیسا جانور چارہ کھا رہا, کھٹا ہے وہ, میٹھا ہے, پتہ نہیں کس کس مزاج کا ہے, کس کس کلر کا ہے, لیکن اس کلر میں سے ایک طرف گوشت ہے, ایک طرف خون ہے, ایک طرف بدبودار بوسا ہے, بیچ میں سے سائغ للشاربین خالص دودھ جس میں کبھی بھی لیمو کا ذائقہ نہیں آیا, خالص دودھ جس میں کبھی بھی گاس کی رنگت نہیں آئی, خالص دودھ کبھی بھی ایسے نہیں ہوا
کہ اس بھینس میں اندر سے بوسے کی لیکیج ہو چکی ہے جس کی وجہ سے اس میں بدبو آ رہی ہے. وَإِنَّ لَكُمْ فِي الْأَنْعَامِ لَعِبْرَةً, اسی سے ہی تم عبرت حاصل کر لو. یہ دنیا کا جتنا نظام چل رہا ہے اس کے پیچھے صرف ایک اللہ کا ہاتھ ہے, اس چیز کا یقین ہوگا تو دماغ بالکل پرسکون ہوگا. کوئی حکومتوں سے کچھ نہیں ہوتا, کسی سے کچھ بھی نہیں ہوتا, ایک اللہ کرتے ہیں اور محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے پہ کرتے ہیں. ایک بدو آئے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس, این رزقنا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہمارا رزق کہاں ہے؟ وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ وَمَا تُوْعَدُونَ فَوَرَبِّ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ إِنَّهُ لَحَقٌ مِثْلَ مَا أَنَّكُمْ تَنْطِقُونَ. تمہارا رزق آسمان میں ہے, آسمان میں رزق تمہارا ہونا ایسا ہی سچا ہے جیسا تمہارا بول سچا ہے. جیسے تمہیں تمہارے بول میں شک نہیں, ایسے تمہارے رزق کا آسمان میں ہونے میں کوئی شک نہیں. وہ بدو لڑکھڑاتا ہوا اونٹ سے گرا, چیخ ماری اور فوت ہو گئے. وَفِي السَّمَاءِ رِزْقُكُمْ, رزق ہے کیا چیز؟ كُلُّ شَيْءٍ يُنْتَفَعُ بِهِ فَهُوَ رِزْقٌ, ہر وہ چیز جس سے فائدہ حاصل کیا جاتا ہے وہ رزق ہے. ان الرزق لا يطلب العبد كما يطلبه اجل, حدیث قدسی ہے, رزق بندے کو ایسے آ کر پکڑتا ہے اور لیتا ہے اور ڈھونڈتا ہے, تلاش کرتا ہے جیسے اس کی موت اس کے پیچھے آتی ہے. اینما تكونوا يدرككم الموت ولو كنتم في بروج مشيدة, موت تمہیں ہر مضبوط قلعے میں آ کر رہے گی, ایسے ہی رزق تمہارا ہر مضبوط قلعے میں, صحرا میں, ہر جگہ آ کر رہے گا. پھر ہمارا کیا مقصد ہے؟ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ, دوسری جگہ وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ, جنوں اور انسانوں کو تو ہم نے اپنے لیے پیدا کیا, اپنے لیے پیدا کیا, اپنے لیے. اب اپنے لیے میں کیا ہے؟ حدیث شریف میں آتا ہے کہ بندہ جب سجدہ کرتا ہے, بندہ جب سجدہ کرتا ہے, بین قدمی الرحمن, رحمان کے قدموں میں اپنے آپ کو بچھا لیتا ہے, رحمان کے قدموں میں اپنے آپ کو بچھا لیتا ہے. اب یہ ہے کہ اللہ جل جلالہ کی عبادات میں سب سے پسندیدہ عبادت اللہ کے سامنے اپنے آپ کو, اپنی پیشانی کو جھکا دینا. کفار مکہ اور مشرکین مکہ اس چیز پہ اعتراض کرتے تھے کہ ہم نماز تو پڑھنے کو تیار ہیں مگر اس طرح اپنے آپ کو بچھانے کو تیار نہیں ہے. اس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو جتنا لمبا سجدہ کرے گا وہ اللہ کا اتنا زیادہ محبوب ہوگا. حاجی عبد الوہاب صاحب رحمۃ اللہ علیہ بارے میں آتا ہے, وہ بتایا کرتے تھے جو یہ چاہتا ہے کائنات اس کے لیے مسخر ہو وہ سجدے کو لمبا کرے. اللہ نے کائنات کو اپنے لیے بنایا ہے, اس نے اپنے اللہ کے لیے اپنے آپ کو مسخر کیا ہے تو کائنات اس کے قدموں میں آئے گی. نماز ایک ایسا معراج المومن, سمجھنا تو چاہیے, ایسے ہر بندہ پریشان ہے, عجیب, ہر بندہ پریشان ہے, پریشان تو خود ہونا ہے, ایم اے کا پریشان ہے بھائی, ایم این اے کا بیٹا کیوں پریشان نہیں ہے؟ ایک پہلو سے وہ کہتا ہے جی ہماری بڑی طاقت ہے, ہماری بڑی اپروچ ہے, ہماری بڑی پہنچ ہے. جی دوسرا ڈی پی او سی پی او جو بھی ایک نقشہ ہے ان, وہ جو ایک پہلو سے, ویسے ان کو کھرے دیں تو وہ بھی سارے گئے ہوئے ہیں, ایک پہلو سے جو اپنی ٹھاٹھ دکھاتے ہیں, بھائی ٹھاٹھ تو مسلمان کے پاس ہے. اللہ جل جلالہ کے جتنے خزانے, ان خزانوں کی جتنی چابیاں وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو عطا کی گئیں, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ تمام چابیاں ایک ایک امتی کو عطا کر کے چلے گئے. کوئی باپ فوت ہوتا ہے جی, اس کے باپ کے اتنے پلازے, اتنی گاڑیاں, اتنی پراپرٹی, اتنی پہنچ, یہ بیٹا مانگنا شروع کر دیتا, لوگ اسے کہتے ہیں اللہ کے بندے یہ ان کی جائیداد ہے تم کچھ کر لو,
फरिश्ते मुसलमान को कहते हैं अल्लाह के बंदो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरासत को छोड़ के तुम अपने आप को कहाँ दर बदर धक्के दे रहे। बंदा बैर गरी में खड़ा हो, कब कब आ रहा है, कांप रहा है, सर्दी है सर्दी है, भाई अंदर आ जाओ, हीटर लगे, कहते अंदर नहीं आना, बस यहाँ कुछ बता दो, सर्दी है सर्दी है, चादर ले लो, जैकेट और जर्सी ले लो, कहते नहीं नहीं ये नहीं लेनी, ये नहीं लेनी, वैसे बता दो सर्दी खत्म हो जाए। उदखुलो फिस्सिल्म काफ़ा, आ जाओ मुकम्मल तौर पर इस्लाम में, तुम्हें छतरी मिलेगी, दुनिया का भी सुकून मिलेगा, आखरत का भी सुकून मिलेगा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मती को यतीम छोड़ के नहीं गए, वैसे छोड़ के नहीं गए, सारे खजाने और सारे खजानों की एक एक चीज दे के चले गए। अब एक एक चीज की सुन्नत जिंदगी की एक एक चीज पे हम बात करना चाहें ना, नमाज पे मैं आता हूं, अपना मौजू जो नमाज वाला उसमें बात करूंगा, मजमूई थोड़ी सी मैं बात कर लूं। अब यह है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्मती को अल्लाह का सिर्फ तारुफ नहीं करवा के गए कि अल्लाह एक है, अल्लाह करने वाले हैं, अल्लाह खालिक हैं, मालिक हैं, राज़िक हैं, नफ़ा और नुकसान अल्लाह के हाथ में, कामयाबी और नाकामी अल्लाह के हाथ में, सेहत और ज़िंदगी अल्लाह के हाथ में, खुशी और गमी अल्लाह के हाथ में, मौत और हयात अल्लाह के हाथ में सिर्फ बताया नहीं, बल्कि एक एक बंदे का अल्लाह से ऐसा ताल्लुक जोड़ा के दरमियान में कोई शिगाफ और दरार नहीं है, बल्कि एक एक बंदे को अल्लाह के साथ ऐसा जोड़ा के दरमियान में किसी की और कोई गुंजाइश ही नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पल पल के जो आमाल बताए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो अमल जिंदगी जो अमली बतलाई और दिखलाई, अगर उसी को ही हम सोच लें, उसी की बारीकी पे भी हम अमल कर लें, तो देखिए कितने ज़्यादा फजाइल और कितनी ज़्यादा बरकतें दुनिया में मिलना शुरू हो जाती। आज मस्जिद में दाखिल हुए, अल्लाहुम्मा इफ्तहली अबवाब रहमतिक, ऐ अल्लाह मेरे लिए रहमत के दरवाज़े खोल दीजिए। अब इसी के ऊपर गौर करें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, हकीम ज़ात हैं, बुखारी शरीफ में आता है, अल्लाह जल्ला जलालहु ने 100% इल्म को उतारा, 100% इल्म को उतारा, उसमें से 1% आदम अलैहिस्सलाम से लेकर क़यामत की सुबह तक जितने भी इंसान हैं उनमें तकसीम किया, और 99% इल्म सिर्फ और सिर्फ रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया गया। इतना बड़ा इल्म, इतना बड़ा इल्म आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो बात टू द पॉइंट, जो अंदाज वो प्यारा, आज भी रिसर्चर कितना कुछ खप रही हैं, नई सी नई चीज़ें आ रही हैं। अल्लाहुम्मफ्तहली अबवाब रहमतिक, ऐ अल्लाह मेरे लिए अपने रहमत के दरवाजे खोल दीजिए। दरवाज़ा तो एक ही बड़ा है, अबवाब क्यों आया यहाँ, बाब उन एक दरवाजे को कहते हैं, अबवाब बहुत सारा दरवाजे को कहते हैं, मेरे लिए सारे दरवाजे खोल दीजिए। हदीस शरीफ में आता है, अल्लाह जल्ला जलालहू ने फरमाया, इन्नली 99 रहमा, मेरे लिए मेरी 99 रहमतें हैं, या 100 रहमा, मेरी 100 रहमतें हैं, एक रहमत मैंने जब से दुनिया बनाई है जब तक ख़त्म होगी उसको खोला है, और क़्यामत वाले दिन अपनी 99 की 99 रहमतें मैं खोल दूँगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाज को वहाँ पर पूरा किया जाएगा, इरफा रसक या मोहम्मद सल तुअता, अपना सर उठाइए, जो भी मांगेंगे आपको मिलेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर एक नबी के लिए कोई ना कोई दुआ है, हर एक नबी के लिए कोई ना कोई दुआ है, हर एक नबी ने वो दुआ मांगी और उनकी कबूल हुई। दुआएं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सारी मकबूल हैं, लेकिन एक नाज और प्यार और लाड की बुनियाद पर कि ये आपकी दुआ ज़रूर कबूल होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हर नबी ने वो दुआ मांगी है और मैंने वो दुआ अभी तक रखी हुई है, जब मेरी उम्मत जकड़ी जाएगी, जब मेरी उम्मत परेशान होगी, मैं उस वक्त सर नीचे रखूंगा, या अल्लाह मेरी वो दुआ कबूल फरमाइए, मेरी उम्मत को जन्नत में दाखिल फरमाइए। अल्लाहुम्मफ्तहली अबवाब रहमतिक, बाब तो एक भी बहुत है कि या अल्लाह मेरे लिए अपनी रहमत के सारे दरवाजे खोल दीजिए। इसमें भी और हिकमत देखिए,
यहाँ पर है रहमत के दरवाजे, होना चाहिए इबादत के दरवाजे, होना चाहिए था इबादत, क्योंकि इबादत करने हम आए हैं, हम इबादत करने आए हैं। अल्लाह मफ्ताहली अबवाब इबादतिक, अल्लाह इबादत करने आए हैं। तो इसमें ये बतला दिया गया भाई इबादत अल्लाह का हुक्म समझ के करना है, लेकिन काम बनेगा तो अल्लाह की रहमत से बनेगा कि अल्लाह की रहमत ही को माने, या अल्लाह मुझे रहमत ही अता फरमा दीजिए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिस मौके पर जो बात सिखलाई है वो उम्मती को और अपने अल्लाह के साथ ऐसा जोड़ा है, अल्लाह की कसम इससे बड़ा कोई वली हो नहीं सकता। जो सुन्नत जिंदगी पे अमल करने वाला शख्स हो, पल पल की दुआओं का एहतमाम करने वाला हो, उससे बड़ा वली कायनात में हो नहीं सकता, चाहे वो किसी की बैत है या नहीं है, चाहे वो अकाबिर के सामने दोजानों बैठा है या नहीं है। वो अल्लाह का निज़ाम है, अल्लाह ने चलाना है। जो अल्लाह तबारक व ताला में इन्नमा यख्शल्लाहा मिन इबादिहिल उलमा फरमाया है कि आलिम वो है जो अल्लाह से सबसे ज्यादा डरने वाला होगा। इधर डिग्री का कोई नहीं है, इसमें 15 साल 20 साल 8 साल पढ़ने की कोई नहीं है। ऐन मुमकिन है फ्रूट बेचने वाला उस दिन उलमा में बैठा हो, ऐन मुमकिन है गोश्त बेचने वाला वो उलमा में बैठा हो, ऐन मुमकिन है जलेबी और फ्रूट जलेबी और मिठाई बेचने वाला उलमा में बैठना हुआ हो। जो जितना ज्यादा अल्लाह से डरने वाला होगा अल्लाह के यहाँ, वो उतना बड़ा आलिम होगा। अल्लाह के यहाँ पैमाना ही कुछ और है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने उम्मती को अल्लाह के साथ इतना करीब जोड़ के चले गए। एक मिसाल देता हूँ, दो दोस्त हैं, दो दोस्त हैं, ऐसी दोस्ती की मिसाल कभी आपको सुनते हुए भी अजीब सा लगेगा कि उनकी दोस्ती इतनी कुर्बत हो नहीं सकती, लेकिन मान लेते हैं। दोस्त मस्जिद से बाहर निकलता है तो मैसेज करता है कि मैं निकल चुका हूँ। दूसरा दोस्त भी कमाल का है, वो वेलकम कहता है कि ठीक है ओके हो चुका, रिस्पॉन्स उसको मिल रहा है। अच्छा, वो जब जूता पहनने लगता है फिर मैसेज करता है कि मैं अब जूता भी पहनने लगा हूँ, जी बिल्कुल ठीक है, वो वेलकम कहता है। साथ ही मोटरसाइकिल पे बैठने लगता है तो तब वो मैसेज करता है कि मैं मोटरसाइकिल पे बैठने लगा हूँ, तो वो फिर रिप्लाई उसको वेलकम कहता है। जब वो जाता है अपने घर के दरवाजे पे तो तब मैसेज करता है कि मैं घर में दाखिल होने लगा हूँ, तो तब उसको वेलकम का मैसेज आता है। जो ही वो अपने घर के दरवाजे में अंदर जाता है तो फिर वो मैसेज करता है कि मैं दाखिल हो रहा, वेलकम कहता है। कपड़े उतारने लगता है तो तब उसको मैसेज करता है कि मैं कपड़े उतार रहा हूँ, फिर वो वेलकम कहता है। फिर जब वो खाना खाने लगता है तो तब उसको मैसेज करता है कि मैं खाना खा रहा हूँ। खाने के दरमियान में फिर उसको मैसेज करता है, खाने के आखिर में फिर उसको मैसेज करता है, वाशरूम में जाते हुए उसको मैसेज करता है, वाशरूम से आते हुए उसको मैसेज करता है, रात को जब सोने लगता है कोई और चीज़ करने लगता है तब उसको मैसेज करता है, जब भी उसको जाग आती है हर करवट पे उसको मैसेज करता है, सुबह जब जागता है तो उसको मैसेज करता है, फिर जब ऑफिस के लिए निकलता है उसको मैसेज करता है, मस्जिद में आता है उसको मैसेज करता है, उसको वेलकम मिलता है। बताएं इतनी गहरी दोस्ती किसी की दुनिया में दो दोस्तों की है? कोई एक मिसाल, कोई एक मिसाल। ये दोस्ती एक बंदे की और उसके रब की है, ये दोस्ती एक बंदे की और उसके रब की है। और ये अदाएं कौन दे के गए हैं? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे के गए कि पल पल की दुआएं और सुन्नत का एहतमाम करने वाला अपने रब को इतने मैसेज करता है, और रब हर वक्त जो है वो उसके सामने ही होता है। قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم, موضوع بدل جائے گا, میں اس طرف آتا ہوں نماز کے حوالے سے, اور یہ شارٹ کورسز اور چھوٹی چھوٹی چیزیں اور سیکھنے کے حوالے سے, جو چیز فرض ہوتی ہے اس کا سیکھنا بھی فرض ہوتا ہے, جو چیز واجب ہوتی ہے اس کا سیکھنا بھی واجب ہوتا ہے, जो चीज़ मुस्तहब होती है उसका सीखना भी मुस्तहब होता है। जैसे नमाज फ़र्ज़ है ऐसे इसका सीखना भी फ़र्ज़ है, जैसे नमाज ज़रूरी है ऐसे नमाज का सीखना भी ज़रूरी है। और नमाज के सीखने के दो पहलू हैं, दो पहलू हैं, तहारत से लेकर अल्लाह के सामने खड़े होने तक। एक उसकी ज़हरी शक्ल सूरत और ढांचे का सीखना है, और एक अंदर की परवाज़ और अल्लाह से मुलाकात का सीखना।
अल्लाह के सामने जब खड़े होते हैं वुजू करते हैं, हम कहते हैं कि सारे मसाइल अल्लाह जल्ला जलालहू ने नमाज में रख दिए। हमारे उस्ताद शेख रमजी अल हबीब ने फरमाया कि अल्लाह जल्ला जलालहू ने दुनिया और आखरत के जितने मसाइल का हल है वो वुजू में रख दिया। अल्लाहुम्मा ग़फिरली ज़म्बी ववस्सिली फी दारी वबारिकली फी रिज़्क़ी अल्लाहुम्मा ज़अलनी मिनत तव्वाबीन वज़अलनी मिनल मुतत्तहिरीन। इसके अलावा कौन से मसाइल? अल्लाह मेरी मग़फ़रत फरमा, मेरे घर में वुसअतें नसीब फरमा, मेरे रिज्क में बरकतें नसीब फरमा, मुझे पाक और पकीज़ा बना और मुझे माफ़ कर दे। फिर नमाज क्या है? अक़ीमिस्सलातलिज़िक्री, नमाज को कायम करो मेरी मुलाकात और मेरी चाहत के लिए। लिज़िक्री यहाँ पर ज़िक्र है, याद किसको कहते हैं? याद किसको कहते हैं? एक बंदा बैरून बैठा हो जो उसका चेहरा बन गया, खाना नहीं खा रहा, चाल ढाल में उसका जो है वो चेंज हो गए, क्या हुआ? कहता है कि मेरी 2 साल की बेटी है वो याद आ रही, याद आ रही। बैठा बैठा रो पड़ता है, क्या हुआ? कि बाबा फौत हो गए हैं, मुझे अपने वाले साहब याद आ रहे हैं। जैसे हदीस शरीफ में आता है सब आतुन, 7 लोग ऐसे हैं उनमें से एक ऐसा ज़कर अल्लाह फ़फ़ाज़त ऐना, कि अल्लाह का उसने याद रखा, अल्लाह का ज़िक्र किया, अल्लाह को याद किया इस कैफियत में कि उसकी उसके आंखों बह गए, उसके आंसू बह गए और आंखें बहने पड़ी, तो उसको क्या बना, क्या मिला? क़यामत वाले दिन अल्लाह के अर्श के नीचे होगा अल्लाह की याद में। सूरत फातर में आता है जाइलिल मलाइकत मसना वसुलासा वरुबा, अल्लाह जल्ला जलालहू ने फरिश्तों को 2 पर दिए, 3 पर दिए, 4 पर दिए, ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर वो सैर करते हैं। रूहमानी ने भी लिखा है, उलमा ने इस पर लिखा है, ये जो परवाज ये फरिश्तों को दी गई, हज़रत इंसान ज़्यादा अफजल है, इसको मिलनी चाहिए थी। उसी के जवाब में इसके नीचे लिखा हुआ है फरिश्तों को परवाज के लिए 2 पर 3 पर 4 पर अता किए गए और हज़रत इंसान और मुसलमान की परवाज के लिए 2 रकात 3 रकात और 4 रकात अता की गई। अल्लाहु अकबर, दुनिया कट गई। अक़ीमिस्सलातलिज़िक्री, अल्लाह के सामने खड़ा होने लगा, वुज़ू से बात शुरू हुई। वुज़ू के बाद क्या पढ़ते हैं? अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह। जब तहारत के लिए जिस्म तहर हो चुका है, जिस्म पाक हो चुका है, अब रूह का पाक होना भी ज़रूरी है। उस वक़्त अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह करवा दिया कि जिस्म भी पाक है, रूह भी पाक है। ये इबादत सिर्फ जिस्म की नहीं है, जिस्म और रूह है, जिस्म ने भी यहाँ पे अल्लाह के सामने झुकना है और रूह ने भी अल्लाह की इबादत करनी है। अब अल्लाहु अकबर करके अल्लाह के साथ बातचीत शुरू हो चुकी, अल्लाह से मुलाकात हो चुकी है। इमाम मुस्लिम अल-खौलानी रहमतुल्लाह अलैह, सहाबा ने तो नमाज के ज़रिए से अपने कितने मसाइल हल करवाए और ताबईन ने कितने करवाए। मुस्लिम खौलानी रहमतुल्लाह अलैह हज के सफ़र पर जा रहे, रास्ते में गधा फौत हुआ, 2 रकात नमाज पढ़ी, अल्लाह के सामने हाथ जोड़ के लजाजत करके दुआ की कि या अल्लाह ये गधा कुछ नहीं था, आपने इसे बनाया था, मेरे साथी जा रहे, मेरा काफिला जा रहा, आप मेरे साथ रहमत और शफ़क़त वाला मामला फरमाइए। अभी हाथ चेहरे पे फेरे ही ना थे, कान मारता हुआ गधा दोबारा ज़िंदा होके खड़ा हो गया। नमाज थी, आज जिसकी अहमियत दिल में है उसकी मेहनत की जा रही है, नमाज को सीखा नहीं जा रहा, हर एक चीज़ को सीखने की अहमियत है, नमाज का पता ही नहीं है। कितने मकरूहात हैं, कितने मुफसदात हैं, कितने वाजिबात हैं, और कितने से सजदा साफ करने से नमाज जो है वो रिकवर हो जाएगी, और नमाज के अंदर की तहारत में क्या है, बात और तर्जमा क्या है। सुबहान रब्बियल अज़ीम, क्या कह गया है अल्लाह पाक से, क्या बात है। समी अल्लाहु लिमन हमिदा, मेरा रब तो उसकी सुनता है जो भी उसकी तारीफ़ करता है।
रब्बना लकल हम, ऐ अल्लाह तमाम तरीफें हैं ही आप, बातचीत कर रहा है, इतनी बातचीत, बातें कर रहा है, बातें, अत्तहियात पढ़ रहा है जी, दुरूद शरीफ पढ़ रहा है, उसके बाद जितनी दुआएं हैं वो सारी के सारी कर रहा है, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल अजीम, वो तो अपनी परवाज में है, यहाँ पे है नहीं। तो नमाज के दोनों पहलू हैं, जहाँ नमाज की जहरी चीज़ें सीखनी हैं वहाँ नमाज की रूहानी चीज़ें भी सीखनी है, जहाँ नमाज की अहमियत है वहाँ नमाज के सीखने की भी अहमियत है। अगर ज़िंदगी मौज वाली, फरिश्तों वाली, जन्नत वाली गुजारना चाहते हैं तो फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाले अखलाक भी अपनाने पड़ेंगे। आज हमारी सारी एनर्जी किस चीज़ पे लग रही है? अल्लाह माफ़ फरमाए, अल्लाह माफ़ फरमाए। रिश्तेदार, दूसरे रिश्तेदार को नीचा करना उसकी ज़िंदगी का मकसद है। एक भाई दूसरे भाई की, एक की नौकरी लगी और एक को गाड़ी मिली, एक ने अच्छी कॉलोनी में घर लिया और दूसरा ज़िंदगी का मकसद ये है कि मैंने भी गाड़ी लेनी है, मैंने अभी अपने बच्चों को ऐसे स्कूल में पढ़ाना है, मैंने भी ये करना है और वो करना है, सारी ज़िंदगी की एनर्जी इसी में ही लग रही। एक शख्स ने एक वर्कशॉप ली बहुत महंगी, कहते पैसे बहुत लगाए लेकिन एक मिसाल से मेरी ज़िंदगी बदल गई और उस वर्कशॉप के पैसे भी पूरे हो गए। क्या हुआ? कहते एक शख्स आया, उसने ये कहा कि एक बंदे को बुलाया जो स्पीकर था, ट्रेनर था, ट्रेनिंग देने वाला था, उसने दूसरे बंदे को यहाँ से पकड़ा, दबाना शुरू किया, थोड़ा दबाता गया, बंदा नीचे होता गया, वो भी होता गया, यहाँ तक कि उसको लिटा दिया। कहा ये आपने देखा? जी देखा। कहा मैंने इसको नीचे किया, मुझे पसीना आया। कहाँ आया? तो कहा ये बताओ, जब मैंने इसको नीचे किया मैं खुद भी नीचे हुआ या नहीं हुआ? जब मैंने इसको नीचे किया, दबाया, मेरी एनर्जी भी गई और मैं खुद भी नीचे हुआ या नहीं हुआ? कहाँ हुआ? कहा तुम्हारी सबकी इसी चीज़ पे मेहनत हो रही है कि दूसरे को नीचा करें, अपनी मेहनत भी हो रही, खुद नीचे भी हो रहे। अगर कोई बंदा किसी को सहारा दे के आगे जाता है तो सबसे पहले कौन पहुँचता है? सहारा देने वाला, आगे उठाने वाला जो है सबसे पहले कौन उठता है? उठाने वाला। मिजाज ही ख़त्म हो चुका है, वो दीन का हो, वो सियासत का हो, वो मुआशरत का हो, वो मुआमलात का हो, वो बिजनेस और कारोबार का हो, ओला कह देते हैं। भाई ओला ठीक है, मुसलमानियत भी तो आनी चाहिए ना। भी बिजनेस ओले का नाम है ठीक है, लेकिन फ्रॉड का नाम तो नहीं है ना जी। कमीशन ओले का नाम है, फ्रॉड का नाम तो नहीं है। असहाब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये सारी चीज़ें हमें सिखलाई हैं ना। तो एक दूसरे को सहारा देना, वतआमनू अलल बिर्रि वत्तक्वा, तो मुआमिन साबित हो जाओ तकवा और नेकी की बुनियाद पर। और दूसरी चीज़ क्या है कि अपने आप को, जैसे मैंने सिफात की बात की है, सर मैं वो मिसाल कहीं बाहरी ना हो जाए लेकिन नौजवान तबके के लिए बड़ी अच्छी मिसाल होगी, बल्कि आप में से हर बंदा ही जानता है, मोबाइल लेते हैं ना, नया मोबाइल, उसमें बहुत सारी चीज़ें चलती नहीं हैं, तो उसमें वो एप्लीकेशन ये कर लो, ये कर लो, ये कर लो। तो हज़रत इंसान को अल्लाह जल्ला जलालहू ने ये दिया, तो इसमें वो एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी पड़ेंगी। वो लैपटॉप का डेस्कटॉप के ऊपर जितना वो चीज़ें होती हैं उसमें इंस्टॉल करना पड़ता है। अब ये हज़रत इंसान को अल्लाह पाक ने बना दिया, आँखों में हया को इंस्टॉल करना पड़ेगा। आँखों में आँख अल्लाह पाक ने दी है, आँख है, इसमें हया आ जाए तो इसकी कीमत बढ़ जाएगी। ज़ुबान को सच्चाई की देनी पड़ेगी, और सब्र और शुक्र और तवाज़ु और दूसरे को बड़ा समझना ये ज़रूरी है। मौला तारिक मीर साहब अल्लाह ताला उनकी ज़िंदगी में बरकत अता फरमाए, एक दफ़ा वाकया सुनाया रायमंड का। कुछ परेशान थे, मजबूर थे, कोई एक उनका सिलसिला चल रहा था, उसकी तरफ मैं बात नहीं करूँगा कि 20-25 साल से कुछ मसाइल चल रहे, तो सब्र कर रहे थे। उन्होंने फरमाया कि उस दिन मैंने कहा आज सब्र का पैमाना तर्क जमील लबरेज़ हो चुका है, अब मैं बदला लूँगा। लेकिन कहते हैं कि मैंने ऐसा बर्दाश्त किया कि बस मैं टूट ही गया, बर्दाश्त तो कर लिया, सो गया। ख्वाब में एक शख्स कहता है कि तारिक जमील आपको आज के सब्र का बदला दें। जी दो। मेरा हाथ पकड़ा, ख्वाब में जाकर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात करवाई। सब्र है ही नहीं, सब्र है ही नहीं। दूसरे की इज्जत हम उसमें बाज़ औक़ात ये कह देते हैं, ठीक है कोई मसला पूछना है, बच्चे की तरबियत का मामला है, ख़वातीन की तरबियत का मामला है, छोटू के साथ मामलात हैं, एक चीज़ सोच ले, सुन्नत को सुन्नत तरीके से सीखना है,
दोबारा, सुन्नत को सुन्नत तरीके से सीखना है, सुन्नत को सुन्नत तरीके से सिखाना है, सुन्नत को सुन्नत तरीके से आगे पहुंचाना है। चीज़ बिल्कुल दुरुस्त होती है, उसको लेने का तरीका ही दुरुस्त नहीं होता। एक साहब आए, पूछने लगे, मैं दुआ के बाद वहीं पर फैसलाबाद में अपनी मस्जिद में बैठा हूँ जी, आपने 3-4 जो है ना सुन्नतें पामाल की हैं, ऊंची ऊंची बोलने लगे, इतना बड़ा पर्चा भी, ये हदीस है, ये है, ये है। हम तो ठंडे मीठे लोग हैं, बिठा दिया, हंस पड़े जी, बैठे बैठे तशरीफ, बस थोड़ी सी मैंने बात की, अपने आप बैठे थे। मैंने कहा बिल्कुल आप ठीक फरमा रहे हैं कि 3-4-5 सुन्नतें आपके नज़दीक मैंने गलत की हैं, आपने ये भी किया, ये भी किया, ये भी किया, इशा की नमाज। मैंने कहा बिल्कुल ठीक किया, लेकिन मुझे थोड़ा सा आप ये बताएं, यूं चीख के चिल्ला के और यूं पेपर फेंक के ये सुन्नत है? हदीस से बिल्कुल ठीक है, वेलकम, मैं मानता हूँ, एहतराम करता हूँ हदीस का, लेकिन ये भी तो देखें कि भरी मजलिस में चीख के कहना कि ये हदीस के खिलाफ आपने किया है, ये भी हदीस है? सुन्नत को सुन्नत तरीके से नहीं समझाया जा रहा, लड़ाई इस चीज़ की है। बच्चे को पानी, एक सुलझा हुआ तबका, दीनदार तबका, तरबियत याफ्ता तबका अपने बच्चे को सुन्नत तरीका समझा रहा है, एक दो दफ़ा कह दिया बच्चा बेटा पानी बैठ के पीना है, अब खड़े होकर पी रहा है तो उसको डांट के कहेंगे कि बैठ जाओ तुम्हें नहीं पता। अब बच्चे को डांट के और इस तरह के पढ़ाना ये सुन्नत नहीं। अब यह है कि नमाज़ फर्ज पढ़ी जा रही है, बच्चे पीछे शरारत कर रही हैं, लड़ रही हैं, शोर कर रही हैं, अभी सलाम फिरता नहीं है कि बाबा जी पीछे पड़ जाते हैं लठ लेके, ये सुन्नत है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में बच्चा नहीं, बड़े ने मस्जिद नबवी में पेशाब किया, पखाना किया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुछ नहीं फरमाया, और क्या है कि साफ़ करवा दिए, ये सुन्नत है जनाब? यहाँ तो मोबाइल बच जाए, उसकी इज्जत जो है उसके हाथ में पकड़ा के बैग फेंक दिया जाता है, और वो भी कौन जो दीनदार लिबादे वाले हैं। सुन्नत कहाँ चली गई? क्या सुन्नत सिर्फ जहरी चीज़ों का नाम है, मिसवाक का नाम है, पगड़ी का नाम है, और ये चीज़ें नाम है? एहसासात, जज्बात, इज्जत, एहतराम, ये जो है वो सुन्नत के एक बारीक पहलू हैं जिसको हम सोबत से सीख सकते हैं, उलमा से सीख सकते हैं। ये जो छोटी छोटी चीज़ें हैं, अल्लाह ताला इनको जज़ाए खैर अता फरमाए, मौलाना मोहम्मद उमर अली कुरैशी साहब को, ये माशाल्लाह बड़े ही मेहनती और बड़े ही आगे बढ़ने वाले, वहाँ फैसलाबाद में जब ये पढ़ते थे तो हमारी अकेडमी में आना जाना, और एक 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 मुलाकात के लिए कितने कितने फ़ोन करने, हमारे नीचे ऑपरेटर हैं उनको फ़ोन करना, क्या टाइम लेके दो, मैं सीखता हूँ, मैं ये करता हूँ, एक एक चीज़ वहाँ से सीख के आए। तो यहाँ अब हम उनके मुआवन बने, हम उनके मुआवन बने। भाई देखें, एक बंदा जब खप रहा है उसका मामला उसके अल्लाह के साथ, मुझे तो चीज़ मिल रही है ना, आज ये एक सिफात के एतबार से तो इंसान हैं हम पहले, अब जब फूल लेने जाएंगे तो कांटा होगा या नहीं? अगर कोई कांटे को कहे कि कांटा नहीं लूँगा फूल लूँगा, ऐसा नहीं हो सकता। आप अंगूर खाने लगे हैं छिलका, आप अनार खाने लगे हैं छिलके का सामना आपको करना ही पड़ेगा, कुछ मुश्किलात, कुछ मिजाज, कुछ चीज़ें वो अपनी जगह। अब देखिए कितनी बुनियादी चीज़ों को इन्होंने उठाया यहाँ पर, बुनियादी चीज़ें हमारे यहाँ सारी की सारी एनर्जी वो बहुत बड़ी बड़े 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 मकामात और चीज़ों पे की जाती है, वेलकम, बहुत मोहतरम, बहुत एजाज़ वाली, बहुत कुछ, लेकिन वो बुनियादी चीज़ें कहाँ चली गई जो एक आम मुसलमान के लिए फ़र्ज़ था कि उसको नमाज आती और नमाज का तर्जमा आता और नमाज की हकीकत का पता होता, वो यहाँ पर पता चला। हमारे हजरात क्या कहते हैं जब 4 महीने के लिए जाते हैं, क्या कहते हैं? मकाम पर जाके सीखो। जब हम जमात में निकलते हैं अल्हम्दुलिल्लाह तो उस वक्त क्या कहते हैं, ज़्यादा सीखने सिखाने पे अगर हम लग जाएं तो कहते हैं दावत इल्लाह दो हज़रात की तरफ से हिदायत, ये सीखना सिखाना ज़रूरत का, बाकी सारा मकाम पे जाकर सीखो। मकाम पे कोई आता ही नहीं सीखने के लिए, मकाम पे कोई सिखाने वाली जगह ही नहीं है कि जहाँ पे आप सीखें। 4 महीने या जमात में लगना वो दीनी जज्बा पैदा करने के लिए है, जब दीनी जज्बा पैदा हो जाता है तो फिर उसकी निखार मकाम पे आके सीखना होता है। तो ये वो मकाम है जिसमें सीखने का मौका मिल रहा है, बच्चों को अलहदा मिल रहा, बड़ों को अलहदा मिल रहा। तो हम अपने जज्बात के अतबार से, दुआ के अतबार से, ज़रूरियात के अतबार से ऐसी सपोर्ट करें, जज्बात के अतबार से, क्या कि जैसे ये है कि जमात में कोई निकल रहे होते हैं हम कहते हैं भी 3 दिन के लिए ना निकलो, लेकिन जो निकल रहा है उसको कहो शाबाश शाबाश बच्चे माशाल्लाह बहुत अच्छी चीज़ है, नहीं निकल रहा है लेकिन आपकी शाबाश से वो उसका हो गया। अगर एक ही मनफी जुमला बोल दिया
तो वो ज़िंदगी उसकी चली गई। मतलब ये कि हौसला अफजाई के कलिमात तो हम कह ही सकते हैं ना, हम आगे तो बढ़ा ही सकते हैं कि भाई हम ये करें। दूसरी ये है कि दुनिया में जितने भी काम वो मेहनत से हैं, मेहनत में ये है कि मेहनत के अपने अपने मैदान हैं। जैसे ये हजरत इल्मी तौर पर मेहनत कर रहे हैं, अमली तौर पर मेहनत कर रहे हैं, एक एक चीज़ और एक एक बारीकी को अल्हम्दुलिल्लाह देख रहे हैं, मज़ीद चीज़ें आपके सामने आएंगी। तो हम जो 5, 10, 20, 25, 30 लोग हैं, वो हम इस नमाज कोर्स में लोगों को भी तो ला सकते हैं। अगर एक बंदे की नमाज मेरी वजह से दुरुस्त हो गई, मैं अगर फौत हो गया, फौत होने के बाद जो नमाज़ें पढ़ी हैं इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन जो नमाज दुरुस्त पढ़ रहा है उसकी मकबूल नमाज का मुझे सवाब मिलता रहे। ये यूनिट खुल रही हैं, ये प्लाजे खुल रही हैं, ये इन्वेस्टमेंट की शॉप्स जो है वो हम रेंट पे देकर और अपनी इन्वेस्टमेंट करके रेंट पे दे के जा रही हैं, जिसका सरमाया हमें कब्र में भी आता रहेगा, मिलता रहे। दूसरी चीज़ ये है कि अपनी मस्जिद के नमाजियों को हम बढ़ाएँ, जो यहाँ के मकामी इस मस्जिद के हैं, महीने में एक नमाजी बढ़ा लें, महीने में एक नमाजी बढ़ा लें। तो अगर दो सफ़े हैं तो एक महीने में कितनी हो जाएंगी? 4। एक महीने में कितनी होंगी? 4। अच्छा, फिर दूसरे महीने में कितनी होंगी? 8। मेहनत ही कोई नहीं, अपनी नमाजें पढ़ी जा रही हैं, जैसी पढ़ी जा रहे हैं बस वैसे ही पढ़ी जा रहे हैं। अब देखना ये है आज की इस गुफ्तगू का, बस ये चीदा चीदा चीज़ें जो है मैंने आपके सामने रखी, इसका खुलासा ये है। एक तो यह है कि हमने अपनी यकीन वाली सिफत के ऊपर मेहनत करना है, और उसके लिए माहौल क्या है कि जमात में वक्त लगाएं, माहौल क्या है कि जमात में वक्त लगाएं जिसमें ये माहौल मिलता है। दूसरी चीज़ है कि बुनियादी सुन्नत ज़िंदगी को सीखना, सीखने के लिए क्या है कि आपके लिए अली मुर्तज़ा अकेडमी यहाँ इस इलाके में एक नेमत समझे अल्लाह की तरफ से, कि आपको थोड़े वक्त में चलता फिरता आपको दिया जा रहा है। 8 साल दाखला लो, 2 साल दाखला लो, अब यह है कि सारा दिन काम करते हैं, बच्चे हो चुके हैं, कहाँ दाखला लें। आपके लिए आधे घंटे का लेक्चर और चीज़ें आपको घर में सारी मिल रही हैं, इससे बड़ी नेमत क्या हो सकती। तीसरी चीज़ है कि सिफात की, अमली और मुआमलात की, कि सुन्नत को सुन्नत तरीके से सीखना, वो बच्चों के एतबार से हो, वो बीवी के एतबार से हो, और वो घरेलू मामलात के एतबार से हो, वो कारोबार के एतबार से हो, वो इबादात के एतबार से हो, तो उसके ऊपर हम अपने आप को लगाएं। अल्लाह जल्ला जलाल हो हम सब को, मुंतजमीन को और यहाँ के इंतज़ामी और मामलात करने वालों को अपने गैब के ख़जानों से ढेरों ढेरों बहुत ही ज़्यादा जज़ाए खैर नसीब फरमाएं।